हेलो ची बेपार ऑनलाइन रे बाम तहे लेना मेसेज आमी मेसेज रेना रिप्लाई बाम एम लेना तेहन इन नेल को हेज लेना ओनाते ऑनलाइन रे बइन तहे लेना मेसेज इन नेल ले गया रिप्लाई ना टाइम बइन नाम लेदा ची को मेन केदा आपे ओड़ा रन हर इरेन आयु बाबा दकिन राजी वकाना नेतोंग इन की चीन चिकाया बाइन बुझ दरिया कना तिहिन आम इंटरव्यू एम चला लेना चिलका एम किया हाँ एम किदिन मोटा मोटी भली की जुदी नवा चाकरी हुई असे सोजा सोजी आपे ओड़ा इन चला नवा चाकरी जुदी बाम न्यामा तो इन्हें कोनो करार बनुक तिया और आम बांकान इन बइन बांचाव कोआ इन हतो दोमेन चेष्टाइदा नवा चाकरी नाम लगी आशा करे नवा चाकरी जनी नामा जागी कुड़ारेना ताड़ाताड़ी कुड़ा में और बांकान इनकेम आगे इन्या नौका भावे आम चेदाम लैदा लै मेसे इन मा आम के दोमेन कुसियाम तेहना और आम नौका मेन लेखान इन मा बांचाव रेना आशा गे चाबाती थिरो में नुआगु कथा दो एकदम अलुम मेना आम एम दड़िया इन कोन संगिन रहते हैं आम बांकान बइन ताहे कोआ अच्छा ठीक गया तिहिन तो जापित में गपालांग कथाया ची खबर ता मामा इरे नाई बामा बापला दिन को रेडी के चाकरी दो बन नाम लेदा आम दो उनी सावगी बापला में और उनी आम के अडी सुकरे दो मेया इन दो आम बांकान चिकते सुकरेन ताहेना नवा जन्म रे दो आदो बन नाम मेया चोट चंदो ठेन इन मिटे गिन चया हाना जन्म रे जेमन आम इंगिन नाम में और नवा दुनिया रे ची सारी दुलड़ से जतो दुलड़ दो बांग संपूर्ण आलांगा दुलड़ दो होयतो निने धरी की तहेलेना आम आरेना इन मिटे की कारण तिगुइना चेदा से इन चाकरी बन नाम लेदा।